अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम फैसल मगर फ्रॉम न्यू पार्क ट्रेडिंग कंपनी। आप देख रहे हैं पीके बाइक्स। अरसान भाई है कि वीडियोस बना रहे हैं, तो आज मुझे उन्होंने किया कि इंट्रोडक्शन के लिए मैं इंट्रोडक्शन करूं। तो आज जो है सुपर पावर चीता 110 सीसी इसका रिव्यू करने जा रहे हैं और इसकी जो स्पेशल अनाउंसमेंट करते जाएं। ये मॉडल जो है काफ़ी टाइम से शॉर्ट था और काफ़ी ज़्यादा इसकी डिमांड आ रही थी। अभी हमारे पास स्टॉक में आ चुका है, लेकिन इसमें ये 2-3 ये जो पीसीज हैं ये ऑलरेडी बुक हैं। तो जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं बाय करना चाहते हैं वो हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। 20 से 25 दिन जो है इसका बुकिंग टाइम है, क्योंकि ये मॉडल इंपोर्ट में आता है। तो जो लोग बाय करना चाहते हैं वो हमें कॉन्टैक्ट करके इसकी बुकिंग करवा सकते हैं। अगर आप किसी और सिटी से बिलोंग करते हैं, आपको ये मॉडल नहीं मिल पा रहा, तो डिलीवरी सर्विस ऑल ओवर पाकिस्तान है, आप डिलीवरी भी करवा सकते हैं इस मॉडल की। बाकी जो है इसकी जो भी डिटेल है कंप्लीट जो आपको स्पेसिफिकेशन है वो अरसलान बताएंगे। तो फ्रेंड्स, ये है आपके सुपर पावर चीता 110 सीसी की फ्रंट की लुक। और ये आपको बता दूं कि मार्केट में बिल्कुल गायब हो चुका था, लेकिन अभी कुछ थोड़े बहुत वापस आना शुरू हो गया है। लेकिन यहाँ पर आपको ये भी बता दूं कि अभी भी ये बाइक जो है बुकिंग पर है। आज हम बात करेंगे इसकी कुछ स्पेसिफिकेशन के बारे में, इसके आपको डिटेल में ये बाइक दिखाएंगे, इसकी क्वालिटी दिखाएंगे। मुझे तो इस बाइक की जो पहले क्वालिटी आती थी, जो अभी की क्वालिटी आ रही है, उसमें कोई इतना खास डिफरेंस नज़र नहीं आ रहा, क्वालिटी बेहतर ही नज़र आ रही है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर ये बता दूँ कि ये बाइक आपने कहाँ से लेना है। ये न्यू पार्क ट्रेडिंग कंपनी से आप इसको बुकिंग कर सकते हैं। यहाँ पर रोक कर आप इनका नंबर नोट कर सकते हैं, कॉल्स कर सकते हैं। शुरू में मैंने इनका नंबर आपको दिखा दिया है। तो बाइक की जो लुक है वो बहुत ही प्यारी है और ऐसा लगता है कुछ जैपनीज़ बाइक खड़ा है, लेकिन ये चाइना का बाइक है। ये पूरा का पूरा इंपोर्ट यूनिट होता है यहाँ पर पाकिस्तान में लाकर इसको सिर्फ और सिर्फ असम्बल्ड किया जाता है। और इसके जो सिर्फ पाकिस्तानी चीज़ इसमें जो पाकिस्तानी पार्ट्स इसमें यूज़ होते हैं उसके बारे में थोड़ी सी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हेडलाइट की बात करते हैं, जहाँ पर आपको DRL का ऑप्शन मिलता है, LED हेडलाइट LED के आपको यहाँ पर इंडिकेटर्स मिलते हैं और हैलोजन बल्ब आपको इसकी लाइट में मिलता है। आप अपनी मर्जी से इसमें LED का ऑप्शन भी लगा सकते हैं। उसके अलावा इसके जो फ्रंट के सस्पेंशन है वो भी मुलायजा फरमा सकते हैं। उसके साथ साथ फ्रंट के अगर मड गार्ड की बात करें तो हार्ड प्लास्टिक का ब्लैक शाइनी मड गार्ड आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। फ्रंट टायर के साइज़ की अगर हम बात कर लें तो यहाँ पर हमें जो फ्रंट टायर का साइज़ मिल जाता है वो है 2.75 का फ्रंट टायर मिल जाता है और इसके साथ साथ 17 इंचेस के आपको यहाँ पर अलॉय रिम्स देखने के लिए मिलते हैं। अब अलॉय रिम्स का ऑप्शन काफ़ी अच्छा है, यहाँ पर आप ट्यूबलेस टायर भी लगा सकते हैं। अभी जो इसमें टायर्स आ रहे हैं वो ट्यूब वाले टायर आ रहे हैं। फ्रंट डिस्क ब्रेक की बात करें तो ड्यूल पिस्टन कैलिबर सिस्टम की आपको सिंगल डिस्क यहाँ पर देखने के लिए मिलती है। उसके साथ साथ आपको ये भी बताता चलूँ कि इसमें किसी भी चीज़ की हमें कमी नज़र नहीं आ रही। और जो बिल्ड क्वालिटी है इसके अलॉय रिम्स की वो मुझे यामाहा से काफ़ी बेहतर लगी, क्योंकि यामाहा के जो अलॉय रिम्स थे वो काफ़ी पतले थे और इसके जो स्पोक्स हैं वो काफ़ी मुझे मोटे नज़र आ रहे हैं। यानी कि इनकी क्वालिटी यामाहा की जो अलॉय रिम्स हैं उनसे ज़रा बेहतर। रेयर टायर की बात कर लें तो यहाँ पर आपको जो रेयर टायर का साइज़ मिल जाता है वो आपको मैं मेंशन भी करा देता हूँ। उससे पहले आपको ये भी बता दूँ कि इस बाइक के जो हब की जो क्वालिटी है और स्पोक्स की, मैंने जैसा कि पहले भी आपको बताया, क्लोज करके आपको ये मैं चीज़ दिखा रहा हूँ। और आपको ये बता दूँ कि इस बाइक में हमें जो टायर मिलता है वो डायमंड कंपनी का टायर मिलता है और 3.00/17 इंचज़ की यहाँ पर आपको अलॉय रिम्स मिल जाते हैं। और यहाँ पर आप अपने टायर को थोड़ा मोटा, अगर आप ग्रिप वाला अच्छा टायर डालना चाह रहे हैं तो इसमें इतना गैप है कि आप अच्छा थोड़ा मोटा टायर इसमें डाल सकते हैं ताकि रेयर की ग्रिप बेहतर हो सके। उसके अलावा मीटर की बात करें तो मीटर में आपको एक डिजिटल मीटर मिलता है, एक आपको एनालॉग का ऑप्शन मिलता है, एक तरफ आपको RPM मिलता है और एक तरफ डिजिटल में आपको स्पीडोमीटर जैसी ऑप्शन मिलती है। ऑडोमीटर आपको मिलता है, गियर शिफ्टिंग का ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने मिलता है। बाकी के सब जो ऑप्शन है वो आपको लाइट में देखने के लिए मिलते हैं, यानी कि छोटी छोटी LEDs लगाई गई हैं वहाँ पर आपको मिलते हैं। और डिपर जैसा ऑप्शन भी इस बाइक में आपको मिलता है, जो कि आपको यामाहा में नहीं मिलता। और मैं ये कहूँगा कि यार यामाहा को अब कुछ छोटे छोटे ऑप्शन तो दे देने चाहिए, क्योंकि बाइक की जो प्राइस है यामाहा ने काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दी है। लेकिन इसमें आपको जो प्राइस है, इस प्राइस रेंज में आपको जो चीज़ें मिल रही हैं वो मेरे ख्याल से तो ठीक है। लेकिन आप नीचे कमेंट्स करके बताइएगा कि जो मैं लास्ट में इसकी प्राइस बताऊंगा क्या उसके मुताबिक ये बाइक इतनी जो है वो वैल्यू रखता है या नहीं। नीचे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि जैसा कि ये पूरा का पूरा जो यूनिट है वो CBU यूनिट है और CBU यूनिट आपको पता है यहाँ पर पाकिस्तान में आकर सिर्फ असम्बल्ड किया जाता है। इस वजह से इसकी प्राइस जो है, टैक्सेस, ड्यूटी, आपको पता है पाकिस्तान में क्या हालात चल रहे हैं। तो सारी की सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए बाकी जो बिल्ड क्वालिटी आपको वीडियो में नज़र आ रही होगी सारा कुछ। और मैंने जैसा कि आपको बताया था कि इसका जो बल्ब है वो हैलोजन बल्ब है और इसके हाई एंड लो बीम का ऑप्शन, डिपर का ऑप्शन आपको दिखाया जा रहा था। उसके साथ साथ अब बात कर लेते हैं इसके टैंक की। तो आपको बताता हूँ इसके टैंक में आप तकरीबन 15 लीटर तक का पेट्रोल डाल सकते हैं। और अगर इसकी फ्यूल एवरेज की बात कर लीजिए तो अगर आप इसको लॉन्ग पे लेकर जाते हैं तो ये बाइक आपको तकरीबन 50 to 55, अगर कोई शॉर्ट पर चलाते हैं तो तकरीबन 40 to 45 किलोमीटर पर लीटर ये बाइक देने की सलाहियत रखता है। और आपको बता देते हैं इसके अगर इंजन की बात कर लें तो इसका जो इंजन है वो 110 सीसी है। इसमें थोड़ी सी डिटेल में बात करेंगे आगे जाकर। सॉफ्ट सीट्स आपको देखने के लिए मिल जाती हैं। उसके साथ साथ आप देखें कि 2 बंदे ईजिली इसमें बैठ सकते हैं और हमारे जैसे
से अगर थोड़े कमज़ोर बंदे हैं तो वो 3 बंदे भी इसमें इजीली बैठ सकते हैं, आप सफ़र कर सकते हैं। लॉन्ग सफ़र की बात करें तो वाइब्रेशन के हवाले से अगर बात करें तो ये जो इसका फ्रेम है ये डबल क्रैडल फ्रेम है, जिसकी वजह से इसमें वाइब्रेशन तकरीबन ना होने के बराबर है, लेकिन थोड़ी बहुत आपको वाइब्रेशन फील हो सकती है। उसके साथ साथ इस बाइक में आपको सेल्फ स्टार्ट का ऑप्शन मिलता है, किक का ऑप्शन मिलता है, 4th गियर का ऑप्शन मिलता है, और सब के सब गियर जो हैं वो फॉरवर्ड लगते हैं, यानी कि जैसे आपके होंडा CG125 के लगते हैं उसी तरह लगते हैं। क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बाइक्स हैं उनके अब जो गियर्स का ऑप्शन है वो रिटर्न शिफ्ट का आ रहा है, लेकिन ये फॉरवर्ड गियर्स हैं। इंजन की बात कर लें तो यहाँ पर जो इंजन हमें मिलता है वह 4 स्ट्रोक OSC की टेक्नोलॉजी एयर कूल्ड इंजन है, और ये एक सिंगल सिलेंडर इंजन है। और इसके अगर डिस्प्लेसमेंट की बात करें तो 110 cc का यहाँ पर आपको इसका डिस्प्ले मिल जाता है, और एक कार्बोरेटर बेस इंजन इसमें फिट किया गया है। और काफ़ी लोग ये क्वेश्चन करते हैं कि क्या हम अपने सिंपल बाइक के अंदर सेल्फ स्टार्ट का ऑप्शन लगा सकते हैं, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। उसके लिए आपको इंजन का पूरा ऑप्शन चेंज करना पड़ता है। उसके साथ साथ आपको बता दूं बोर की बात कर लें तो 47.0 mm का बोर है। स्ट्रोक की बात करें तो 41.4 mm का आपको इसमें स्ट्रोक मिल जाता है। कंप्रेशन रेशो की बात करें तो 8.8:1 का कंप्रेशन रेशो मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं इस बाइक की हॉर्स पावर, टॉर्क एंड टॉप स्पीड के बारे में। आपको बता दूं इस बाइक में मुझे हॉर्स पावर मिल जाती है वो है तकरीबन 8 bhp की हॉर्स पावर मिलती है, जो कि 7500 में मिलती है। अगर इसकी टॉर्क की बात कर लीजिए तो 7.0 न्यूटन मीटर की टॉर्क मिलती है, जो कि 5000 RPM में मिलती है। और इसके साथ साथ आपको ये भी बता चलूँगा कि इसकी जो लाइट है इसमें भी पीछे रेयर पर आपको एक मरकरी बल्ब मिलता है सिंपल, और इसके साथ साथ LED के इंडिकेटर्स आपको चारों तरफ मिलते हैं। और अगर आप ये इस बाइक की मज़ीद इन्फॉर्मेशन ले जाते हैं तो यहाँ पर रोक कर आप इनसे इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। रेयर टायर की जो ग्रिप है वो भी आप लिहाजा फरमा सकते हैं। मैं लाइट्स लाकर आपको सारा का सारा बाइक इसलिए क्लोज़ करके दिखाता हूँ कि यार आप लोग देख लो इस बाइक की जो कंडीशन है, जो क्वालिटी है। क्योंकि अभी जो बाइक्स है ना, छोटे से छोटा बाइक चाइना के बाइक्स ही देख लो तो वो सस्ते नहीं है। हर बाइक जो है वो अपनी प्राइस जो है आसमानों पर जा रही हैं, इसलिए सोच समझ के काफ़ी लोग जो हैं वो सोच समझ के वीडियोस देख के बाइक लेते हैं। तो ये सब की सिर्फ क्वालिटी सिर्फ और सिर्फ उन लोगों को दिखाई जाती है जो कि इतना महंगा बाइक अगर लेना चाहते हैं तो कम से कम उनको पता होना चाहिए कि वो चीज़ क्या चीज़ ले रहे हैं। घर बैठे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है, तो एक एक चीज़ इसलिए आपको दिखाई जाती है। तो फ्रेंड्स अभी हम बात कर लेते हैं इसकी प्राइस के बारे में। तो आपको बताते चलो इस बाइक में हमें जो प्राइस मिल जाती है वो है 1,60,000 रुपये। जी हाँ फ्रेंड्स, 1,60,000 रुपये इस बाइक की जो प्राइस है मार्केट में ये है। और अगर आप इसको वैसे तो ये बाइक जो है वो बुकिंग पर है, मार्केट में बिल्कुल शॉर्ट है। फ्रंट के जो सस्पेंशन है वो भी आप लिहाजा फरमा सकते हैं। उसके साथ साथ वीडियो आपने पूरी देखनी है, लास्ट में आपको इस बाइक का साउंड भी चेक करवाऊँगा। रेयर के जो सस्पेंशन है वो भी आप लिहाजा फरमा सकते हैं, और इसके रेयर के जो सस्पेंशन है उनको आप हार्ड एंड सॉफ्ट करने की ऑप्शंस भी आपको इसमें मिलती हैं। उसके अलावा फ्रेंड्स टॉप स्पीड की बात कर लें तो ये बाइक तकरीबन 100 to 110 km/h चलने की सलाहियत रखता है। और आपको ये क्लियर कर दूं कि ये बाइक एक फैमिली यूज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा बेहतर बाइक बनाया गया है। और 110 cc है, डिस्क ब्रेक का ऑप्शन है, रेयर पर ड्रम ब्रेक्स का ऑप्शन है, काफ़ी ऐसे फीचर्स इसमें हैं। आपको सेल्फ स्टार्ट का ऑप्शन मिल जाता है। काफ़ी ऐसे फीचर्स हैं जो आपको होंडा का जो प्राइडर मॉडल है जिसको 100 cc की कैटेगरी में माना जाता है तो उसमें आपको नहीं मिलते। तो अभी हम इस बाइक को स्टार्ट करेंगे और चेक करेंगे इसके साउंड को। आपने नीचे मुझे कमेंट्स करके बताना है कि आपको इसका साउंड कैसा लगा।